गाइस, क्या आपको पता है कि आखिर एरोप्लेन में फीमेल स्टाफ ही क्यों होता है? दरअसल दोस्तों, सबसे पहले अब मैं आपको बता दूं कि प्लेन एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए ईंधन का इस्तेमाल करता है। अब हवाई जहाज को ट्रैवल करने के लिए कितना ईंधन लगेगा वो सीधे आमतौर पर एरोप्लेन के वजन के ऊपर निर्भर करता है। यानी कि जितना ज़्यादा हवाई जहाज का वजन होगा उतना ही फ्यूल लगेगा, जिससे कि एयरलाइंस कंपनियों का खर्चा बढ़ेगा। ट्रेन में लेडी स्टाफ इसको इसलिए रखा जाता है जिससे कि फ्यूल की बचत हो सके। अब हम सबको पता है कि पुरुषों की तुलना में महिला का वजन अक्सर 3 से 35 किलो कम होता है। गाइस, हवाई जहाज में फीमेल स्टाफ इसलिए होता है ताकि ईंधन का कम इस्तेमाल हो और मुनाफे में बढ़ोतरी दिखे। ऐसा करके एयरलाइंस कंपनी 8 साल 5 से 6 करोड़ रुपए बचा लेती है। गाइस, आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट पता था या नहीं, मुझे कमेंट में जरूर बताना, और ऐसी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब